Hello friends, in this Huygens principle, we will be looking towards the definition and use of Huygens principle. So, in Huygens principle, basically we will be going for definition first. According to Huygens principle, each wavefront is a spherical envelope of the wavelets. वो जो points था ना हमने wave front में mark किया था, that each point जिनका locus लेते हैं, that each point is called wavelet. We'll remember the each point on wave front is called wavelet. So each wave front is a spherical envelope. क्या कहना है Huygens का? According to Huygens principle, each wavefront is a spherical envelope of the wavelets and each point on a wavefront acts as an independent source to generate wavelets for the next successive wavefront. These wavelets spread out in the forward direction with the same speed as that of source wave. Just I will give you the exact meaning of this particular thing. So according to Huygens principle, each point on wavefront acts as a secondary wavelet. So let us assume that if I am having this source and it is producing spherical wavefront, जैसे कि हमने पहले भी देखा था, तो ये जो हर एक पॉइंट है, each point act as wavelet and this is the secondary source of light. And it spreads out in the forward direction. Means ये और आगे जाएगा. अब ये अगर सोर्स का काम कर रहे हैं तो नेक्स्ट जो वेव फ्रंट है उसकी पोजिशन के लिए ये लाइट रेज प्रोवाइड करेंगे. एंड हाउ टू ऑब्टेन द सेकेंडरी वेव फ्रंट? Draw a tangent to all these wavelets and you will be having position of next wavefront. Position of next wavefront. So we'll look into the thing that how to apply Huygens principle in various case of wavefronts. So spherical ka to humne dekh liya. If I'm having प्लेन वेवफ्रंट, क्योंकि हमारे काम का डिफ्रेक्शन चैप्टर में जो मेन है वो है प्लेन वेवफ्रंट. सो वी विल गोइंग फॉर वेवफ्रंट विच इज प्लेन टाइप ऑफ वेवफ्रंट. सो इफ आई एम हैविंग, सी कैसे ड्रॉ करते हैं प्लेन वेवफ्रंट, प्लेन वेवफ्रंट के बारे में हमने देखा हुआ है. सो इफ सोर्स इज एट इन्फिनिटी, मैंने मीनिंग भी समझाया था लास्ट स्टूडियो में. तो इफ सोर्स इज एट इन्फिनिटी, इस वर्ड का एक पर्टिकुलर मीनिंग होता है हमारे लिए. सोर्स इन्फिनिटी पे है, इसका मतलब सोर्स बहुत दूर है. ये हमारे लिए मीनिंग काम का नहीं है. हमारे लिए काम का मीनिंग है कि सोर्स इन्फिनिटी पे है, मतलब लाइट रेज पैरेलल आएंगे एक दूसरे को. लाइट रेज विल बी पैरेलल टू ईच अदर. एंड नाउ ट्राई टू ड्रॉ प्लेन वेव फ्रंट. फॉर दैट व्हाट वी विल नीड ऑब्वियसली हाइगन के प्रिंसिपल का क्या कहना है. हाइगन के प्रिंसिपल का क्या कहना है, ईच पॉइंट ऑन वेव फ्रंट एक्ट्स एज अ सेकेंडरी वेवलेट. सो ये हो गए हमारे वेवलेट्स एंड दिस वेवलेट्स आर सेकेंडरी सोर्स ऑफ लाइट स्प्रेडिंग इन फॉरवर्ड डायरेक्शन. तो ये हमारा फर्स्ट वेव फ्रंट था एंड अकॉर्डिंग टू हाइगेंस प्रिंसिपल द पोजिशन ऑफ न्यू फ्रंट इज ऑब्टेन बाय ड्रॉइंग टेंजेंट टू दीज वेवलेट्स. Tangent to these wavelets. तो ये हो जाएगा next wavefront. This was the primary wavefront. This was the secondary wavefront. Got the point? So spherical के लिए हमने देखा था. अगर ऐसे आता है आपका, ये रही wavelets और इनको tangent draw करेंगे तो next wavefront मिलेगा. Right? तो हाइगन का प्रिंसिपल क्लियरली क्या बता रहा था हमको. हाइगन का प्रिंसिपल याद होगा,
each wavefront is a spherical envelope of a wavelets, and each point on wavefront acts as a independent source to generate wavelets for the next successive wavefront. How to obtain that next successive wavefront? Just draw common tangent to all the wavelets and you will be having next secondary wavefront, right? So this is all about Huygens principle. और ये बाकी भी जगह पर इंटरफेरेंस वगैरह में भी अप्लाई होता है. जैसे कि अगर आप थोड़ा सा लास्ट प्रीवियस सेशंस में, प्रीवियस फिजिक्स वन में लाइट के चैप्टर जहाँ आपने पढ़े होंगे, वहाँ पर आपने ऑब्जर्व किया होगा कि ये जो हाइगेंस प्रिंसिपल है ये रिफ्लेक्शन भी प्रूव कर सकता है, रिफ्रैक्शन भी प्रूव कर सकता है. लेट्स हैव अ ग्लिम्स ऑफ दैट. सो बस फर्क ये होता है कि हम जब नॉर्मली रिफ्लेक्शन पढ़ते हैं तो एक ही इंसिडेंट लाइट रे लेते हैं, और हाइगेंस प्रिंसिपल जब काम करता है so we take wavefront instead of light rays. Wavefront is bounded by the light rays, no doubt about it, light rays se hi bana hua, but then we take wavefront. Like suppose I have two rays P and Q and they are binding one wavefront. So ye ray P hai, ray Q hai, and in dono ne ek wavefront. So aap soch rahe honge idhar se parallel rays aayengi aur ये एक प्लेन वेव फ्रंट से ए बी बनाएगा, राइट? तो दिस वेव फ्रंट ए बी विल बी रीचिंग रिफ्लेक्टिंग सरफेस एक्स वाई. सो रे पी विल रीच फर्स्ट, रे पी विल रीच फर्स्ट, एंड आफ्टर दैट से व्हाट हैपेंस, जब ये रे पी पहुंच जाएगा तो यहां पर अगर हम एक नॉर्मल प्लेस कर लेंगे तो ये तो रिफ्लेक्टिंग सरफेस तक तो पहुंच गया. मींस दिस रे पी रिफ्लेक्टिंग सरफेस, सो दिस रे पी विल स्टार्ट रिफ्लेक्टिंग बैक. तो ये रिफ्लेक्टिंग बैक स्टार्ट करेगा. टिल देन रे क्यू विल बी डूइंग व्हाट? यस, रे क्यू विल बी डूइंग कंटिन्यू टू रीच टू द सरफेस एक्स वाई. ये यहां पर पहुंचेगा, और जब तक ये यहां पर नहीं पहुंचता तब तक रिफ्लेक्शन नहीं स्टार्ट कर सकता. तो यू कैन अज्यूम कि पूरा का पूरा प्लेन वेवफ्रंट ही यहां पर ऐसे पूरा का पूरा वेवफ्रंट जो है वही यहां पर रिफ्लेक्टिंग सरफेस पे पहुंचेगा. फिर यहां से वापस रे क्यू जो है वो भी रिफ्लेक्ट होना शुरू होगा. ऐसे मीन्स आप देख रहे होंगे कि इसको अगर मैं ज्वाइन करता हूँ ऐसे परपेंडिकुलर लाइन से, तो हमारा ये जो वेव फ्रंट इस तरफ आया था पूरा का पूरा वेव फ्रंट ही से ए डैश बी डैश ही पूरा रिफ्लेक्ट बैक हुआ है, राइट? यानी आप जैसा लाइट रेज रिफ्लेक्ट करते थे, सेम थिंग कैन बी प्रूव दैट एंटायर वेव फ्रंट इंसिडेंस ऑन द रिफ्लेक्टिंग सर्फेस एंड इट कैन बी रिफ्लेक्टेड बैक. सो दिस विल बी द पोजिशन ऑफ फर्स्ट वेव फ्रंट एंड दिस विल बी आवर सेकेंडरी वेव फ्रंट. I hope this is clear, and this is all about your Huygens principle and its application to obtain secondary wavefront. तो इसमें काम की चीजें जो ध्यान में रखने वाली वो ये है कि हमने जो wavefronts पढ़ा हुआ है उसमें जो हर एक पॉइंट का हम लोकस ड्रॉ करते हैं, दैट लोकस इज wavefront, एंड दैट ईच पॉइंट इज अ wavelet. Wavelet ए टेक्निकल वर्ड है, बहुत इंपॉर्टेंट है. सो wavelet इज ईच point on that wavefront, and you have to consider them as a secondary source of light, and just then draw tangent to all the wavelets, you will get the next wavefront, or you can say secondary wavefront ka position mil jayega. Okay, this is all about Huygens principle. Thank you so much.